हेलो अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब फ्रेंड। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। तुम्हारा आज का टॉपिक है, आपको कोई भी कॉल करता है तो आपका मोबाइल फ़ोन की रिंग टोन नहीं बजती, आपका जो है स्पीकर प्रॉब्लम कर रहा है या क्या इशू है, आप कैसे चेक कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में आपको डिटेल से बताऊंगा। तो टॉपिक स्टार्ट करने से पहले मैं सब दरख्वास्त करता हूँ कि अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि मेरी जितनी भी नई वीडियो आने वाली आप तक पहुँच सकें। तो चलते हैं अपने टॉपिक तरफ। मैं आपको आज की इस वीडियो में 3 तरीके बताऊँगा। अब आपने तीनों फर्स्ट से लेकर जो भी आप तीनों फॉलो कर लेना। अगर आपका फर्स्ट वर्क नहीं करता तो सेकंड अप्लाई करना है, सेकंड नहीं करता तो थर्ड अप्लाई कर लेना है। वीडियो को आपने पूरा वॉच करना है ताकि आप समझ सकें। तो चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ, टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपने जाना है सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पे आपने इसको ओपन करेंगे जैसे ही, तो यहाँ पे आपने इसको ऐसे आपको दिखाई देगा। उसके बाद आपने यहाँ पे लिखा होगा साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पर क्लिक कर लेना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपको इस तरह दिखाई देगा। यहाँ पे लिखा होगा एक ऑप्शन रिंग ट्यून, फर्स्ट वाला ये है। यहाँ से हमने सबसे पहले आपने चेक कर लेना है कहीं आपका फ़ोन में ये ऑफ तो नहीं है रिंग ट्यून का ऑप्शन। तो यहाँ पे सिम पे चले जाना, फर्स्ट पे चले जाइए, जैसे फर्स्ट पे ही है यहाँ से इसको आपने अगर बंद है चेक कर लें, यहाँ पे ऑफ तो नहीं है, ऐसे तो नहीं है, इसको आगे आकर के इसको ऑन कर लेना है। अगर आपका यहाँ से ऑफ है तो यहाँ से आपने चेक करना है, सिम 1 2 दोनों का आपने चेक कर लेना है। फर्स्ट ये है, अगर इस तरह आप अगर ऑफ है यहाँ से तो आपने इसको ऑन कर लेना है। तो अगर ऑफ था तो ये आपकी प्रॉब्लम यहाँ से आपकी सॉल्व हो जाएगी। अगर यहाँ से ऑन है तो नेक्स्ट आपने ये करना है, अपने फ़ोन को ऑफ़ कर लेना है। ठीक है, यहाँ से आपने रिस्टार्ट कर देना है, रीसेट नहीं करना, रिस्टार्ट कर लेना है। ठीक है, रिस्टार्ट करेंगे तो आपका फ़ोन बंद होगा फिर वापस ऑन हो जाएगा। तो उसके बाद आपने दोबारा चेक करना है। ये था हमारा सेकंड तरीका कि आपका दोबारा ये जब ये ऑन कर लेंगे तो दूसरे किसी नंबर से आपने कॉल करके चेक कर लेना आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हुई है या नहीं हुई। ये था हमारा दूसरा तरीका। अब मैं आपको थर्ड तरीका बता दें। थर्ड तरीका ये है कि आपको इसके बाद आपको लास्ट ऑप्शन यही बचता है कि आपने 2 तरीके पहले अप्लाई कर लिए हैं। थर्ड यही है, अबाउट फ़ोन पे जाना है, सेटिंग में आके लास्ट पे आना है, यहाँ पे लास्ट पे आएंगे अबाउट फ़ोन। ठीक है, यहाँ पे अबाउट फ़ोन के साथ लिखा होगा नीचे रीसेट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद होगा रीसेट ऑल सेटिंग, उसके बाद होगा रीसेट नेटवर्क सेटिंग, उसके बाद होगा रीसेट और लास्ट पे होगा फैक्ट्री डाटा रीसेट। ठीक है, यहाँ पे आपने इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ इससे ये होगा कि आपके फ़ोन में जितना भी डाटा होगा वो ख़त्म हो जाएगा। ये मैं आपको पहले बता रहा हूँ। यहाँ से आप रीसेट पे क्लिक करेंगे तो आपका सारा डाटा ख़त्म हो जाए। इस पर क्लिक करना है, इस पर क्लिक करेंगे तो आपका पूरा फ़ोन जो है रीसेट हो जाएगा। और इसके बाद आपने मोबाइल जब ऑन होगा तो आपने चेक कर लेना, आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर इसके बाद भी आपकी प्रॉब्लम नहीं सॉल्व होती तो फिर आपका फ़ोन को जो है रिपेयर करना पड़ेगा, रिपेयर से ही आपका फ़ोन ठीक होगा। तो ये तुम्हारा आज का टॉपिक है, आपके मोबाइल फ़ोन में आवाज़ नहीं आती स्पीकर की, तो ये प्रॉब्लम आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं। हमारा आज का ये टॉपिक था। तो आखिर पे सब मैं वही दरख्वास्त करता हूँ कि अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करना और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि मेरी जितनी भी नई वीडियो आने वाली आप तक पहुँच सकें। अल्लाह हाफिज़।